अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल चाल है। आज हम हैं इधर कलरूस में, यहीं खड़े हैं। आज बड़ा दिन है, ईद का त्यौहार है, तो हम आज घर भी नहीं जा पाए। चलो, ये तो होता ही रहता है गाड़ी वालों के साथ। चलो, वो तो चलो कोई बात नहीं है। आज मतलब हमारा त्यौहार था। आप सब भी भाइयों को हमारी तरफ से ईद मुबारक। तो आज आप इंजॉय कीजिए ईद, और तो हमारे लोग के साथ बने रहो।